सोचिए, एक बच्चा खांस रहा है, उसकी माँ उसे पीने के लिए कफ सिरप देती है। वो सोचती है कि इस कफ सिरप से उसका बच्चा ठीक हो जाएगा, पर देखते ही देखते कुछ ही घंटों में वही कफ सिरप उस मासूम बच्चे की जान ले लेती है। दोस्तों, एक माँ के आंसू किसी रिपोर्ट से नहीं सूखते। हर बार वही गलती, वही लापरवाही और कई मासूम जिंदगियों के साथ खिलवाड़, कई मासूम बच्चों की जानें चली जाती है। तो दोस्तों, हमारा सवाल सीधा है, इन सब का जिम्मेदार कौन है और कब तक दवा बनाने वाले इंसानों की जिंदगी से यूं ही खिलवाड़ करते रहेंगे? इस पर पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक कीजिए। वहाँ पे आपको हर एक डिटेल्स मिल जाएगी कि ये कफ सिरप कहाँ पे मैन्युफैक्चर हुई थी, इस कफ सिरप में ऐसा क्या था जिससे उन बच्चों की जान चली गई, और सरकार ने इस घटना पर क्या ठोस कदम उठाए हैं। वो सारी डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिल जाएगी।